फिर से इंडियन मिसाइल्स मिसफायर हो गए, वो भी किस तरफ? आपने सही गेस किया है, पाकिस्तान की तरफ। कुछ ही दिन पहले राजस्थान में मिसाइल्स टेस्ट करते वक्त एक नहीं बल्कि 3 मिसाइल्स मिसफायर हो गई। डोंट वरी, ये ब्रह्मोस मिसाइल्स नहीं थी एंड पासी के विलेज फील्ड्स में इनके मलबे मिल गए थे एंड एज रिपोर्टेड किसी को भी चोट नहीं आई है। ये सरफेस टू एयर मिसाइल्स थी जिनकी रेंज 20 से लेकर 25 किलोमीटर के बीच में होती है। इन्हें 2K12 मिसाइल्स कहते हैं, जो हम लोग ने सोवियत यूनियन से एक्वायर किया था एंड ये बहुत ही पुराने मिसाइल सिस्टम है, बट हमारी DRDO इन्हें टाइम टू टाइम मॉडिफाई करती रहती है। इनके ऊपर बात चल रही है कि इनको रिप्लेस कर दिया जाएगा आने वाले टाइम में। इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन अभी चल रही है। जैसे इसमें कुछ नया आता है मैं आपको जरूर बताऊंगा। तब तक आपकी क्या राय है कमेंट में जरूर बताएं। जय हिंद।